नुआपड़ा सदर तेलीपड़ा स्थित शिव मंदिर निकटरू 48 कप सिरप सह जन युवक को गिरफ्त कर पुलिस। गिरफ अभियुक्त जनक सदर तेलीपड़ार राजन बाग। राजन एक ब्याग रे कप सिरप रखिथिबा सूचना पाई पुलिस चढ़ाऊ करथिला। नुआपड़ार युवगोष्ठी एक कप सिरप को निशा भाव में ग्रहण करुथिबा अभियोग होइछि। फलरे एही भली कप सिरप बेसी परिमाण में बिक्री होछि। अभियुक्त राजन को नुआपड़ा पुलिस आईआईसी श्री आदित्य महाकोट गिरफ्त करिसेंति। तेलीपड़ारे तुरंत रेड कराला। रेड करा फल राजिन बाग बोलिक धरा पड़ला आम जानी पार्लु जे तार पाखे से कोरेक्स रखिक बिकुची 70 टंकार घिनिक 100 टंका पखापाखि रेट्रे बिकुची। यहाँ एक्चुअली देह लगी बहुत खराब आ तेणु यहाँ को आम सीज करछु। 48 नंबर्स बटल अच्छी ए कनेक्शन गोटे केस थाना रेजिस्ट्री होची आ से तुरंत फराड हम।